मेरे नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और आज की मेरा ब्लॉग है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि मैंने कुछ ऐसी चीज़ें अनुभव की है जो मैंने सिर्फ सुनी थी, कभी फील नहीं की थी, वो भी गांव में। तो मैं आपको इस ब्लॉग में बताऊंगी पूरे अच्छी तरीके। तो आप सभी ब्लॉग में बने रहिए। और आज था 29 मार्च थी, मॉर्निंग की समय, जब मैं डॉगीज़ को, ये सब बाहर रहते हैं, घर के अंदर नहीं रहते, पर खाने के लिए डेली आ जाते हैं, क्योंकि हमारे घर में जैसे डॉग फूड है, हमारा खुद भी हमने एक डॉगी पाला हुआ है। तो ये इसका नाम है चिक्कू, और ये 9 साल से बेचारी आती है और इसको हम खिलाते हैं। ये देखिए, आपको दिखाना चाहूँगी एक क्लिप में। ये हमने घर के लिए पाला है, इसका नाम है लूसी और बहुत परेशान करती है। तो ये था हमारा मॉर्निंग का समय, और वैसे ही रात हो गई थी, तो कुछ डॉगीज़ लोग घर के बाहर नहीं आते हैं। और एक डॉगी जिसको मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, जिसका नाम मैंने लूसी रखा है, जो 9 साल से हमारे यहाँ पे रहती है, और रहती वैसे बाहर है पर हमारे साथ ही रहती है, हमारे घर के अगल बगल रखवाली करती है। तो वो बन चुकी है माँ। तो वो अपना बच्चा छोड़ के कहीं नहीं जा रही है, क्योंकि कहते हैं ना, गांव में रात में कुछ सियार भी घूमते हैं, बच्चों को टांग ले जाते हैं छोटे छोटे। तो काफ़ी छोटे आप लोग देख सकते हो। तो यही है लूसी, जो 9 साल से हमारे साथ रहती थी, मतलब बाहर रहती थी। तो बहुत ही वफ़ादार है, आपसे क्या ही बताऊँ मैं। आप लोग देख सकते हो कितने प्यारे प्यारे बच्चे हुए हैं। पर एक चीज़ बहुत ही बुरा लग रहा था, सब बच्चों पे मच्छरें बहुत काट रही थी। तो ये हम लेकर आए थे स्प्रे, इससे मच्छर मर जाते हैं। तो ये हमने सोचा, पहले मारने से पहले बुरा तो लग रहा था देखकर, पर पहले सोचा कि डॉगी लोग को थोड़ा दिक्कत होगी, तो पहले इनकी मम्मी को हम दूध पिला लें। फिर हमें हीट भी मारना था, बच्चे भी कुछ बाहर आने लगे मम्मी को देख के। तो फिर हमने अपने भाई को कॉल करके बुलाया नीचे, वो आया, और उसके बाद उसने स्प्रे मारी बहुत अच्छे तरीके से, एकदम संभाल संभाल के, ताकि बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। पर दिक्कत इसमें उनकी मम्मी को थोड़ा बहुत होने लगा, इसके लिए वो कमरे से बाहर आ गई। और ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ये छोटा सा जो घर बनाया है, ये मैंने लकड़ी का बनाया है, तो ये कैसा लगा आप लोग को। तो ये फिर हमने उनको जो भी दूध था फाइनल दे दिया, कि ताकि स्मेल कम हो, तो वो जाके अपने बच्चों के साथ सो जाए, क्योंकि बच्चे सब इधर उधर होने लग गए थे मम्मी के बाहर आते ही। तो इनको हमने दूध पिलाया, देखिए कितने अच्छे से पी रही है। फिर उसके बाद अपने कमरे की तरफ बढ़ के चली गई, और सारे मच्छर भी मर गए थे ऑन द स्पॉट, जैसे स्प्रे हमने किया। फिर ये सब के बाद माँ अपने बच्चों के कमरे में चली गई, और बच्चे बेचारे सब इधर उधर हो गए थे। आप देख सकते हो। फिर ये बात हुई कि रात में सब बाहर ना आ जाए, तो वहीं पे एक बोरी पड़ी थी, तो मेरे भाई ने उसको अच्छे से थोड़ा क्लीन करके उस बोरी को फोल्ड अच्छे से करा, और उसके बाद से उन बच्चों के जो मेन दरवाज़ा होता है एंट्री, वहाँ पे उसने लगा दिया थोड़ा ऊंचा करके, ताकि बच्चे ऐसे बाहर ना आए। अगर बाय चांस माँ को कहीं जाना हो या कुछ भी है, तो बच्चों को प्रॉब्लम ना हो। तो ये सब करते करते फाइनली ये साइड का तो मेरा खिलाकर हो गया था। फिर हमने सोचा, जब आए ही है नीचे और एक को खिलाया, तो चलो हम दूसरे को भी खिला देते हैं, जब आए ही है तो फिर भाई को फिर हमने कहा कि भाई अब तू जा, मैं आ रही हूँ थोड़ा देर के बाद। तो उसके बाद हमारे दिमाग में पता नहीं क्या आया, हम सब डॉगीज़ को बुलाना शुरू कर दिए। फिर अचानक से हमको पायलों की आवाज़ आना शुरू हो गई। ये दोनों तो आ गए थे, पर बार बार मुझे पायलों की आवाज़ आ रही थी, और ये भी सब डरे हुए थे, आप देख सकते हो। और इनकी आंखें तो ऐसी चमक रही थी, ऐसा लग रहा था मानो इन्हीं के अंदर भूत है। तो फिर हम पूरा नोटिस कर रहे थे कि हमें मतलब छन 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 करके ऐसे आवाज़ें आ रही थी काफ़ी। तो हम थोड़ा बहुत जल्दी जल्दी इनको सब थोड़ा बहुत खिला विला के हमने सोचा हम अब जाने का टाइम आ गया, क्योंकि हम बहुत डर गए थे। और जितना ज़्यादा डर लग रहा था, उतना ही ज़्यादा तेज़ तेज़ पायल की आवाज़ बढ़ते जा रही थी। तो हमने फटाफट ये लोगों को फीडिंग कराया, और उसके बाद सारे हम तो काफ़ी डरे हुए थे। और एक चीज़ आप लोग से पूछना चाहते हैं कि क्या सच में आपके भी गांव में, क्या आपने कभी पायल की आवाज़ आधी रात में सुनी है?
ज़रूर कमेंट में बताइएगा, क्योंकि मैंने फ़ील किया, मैं तो सही बता रही हूँ, मेरी तो हालत टाइट हो गई थी। और अब तो सच में रात में नीचे जाने को भी डर लग रहा है गाँव में। हमने सिर्फ कहानियों में सुनी थी कि ऐसे सब होते हैं 12 बजे से लेके 3 बजे के बीच में, पर फर्स्ट टाइम हमने ये चीज़ आधी रात में फ़ील की है। हमें तो हमारी तो मतलब समझ में नहीं आया था हम क्या बोले क्या करें। हम वीडियो भी शूट करने को इतनी डर लग रही थी, तो हम फटाफट वहाँ से कैसे तैसे हिम्मत करके भगवान जी का नाम लेकर हम वहाँ से निकल गए। और आप लोग कमेंट में पर ज़रूर बताइएगा कि क्या आपने रात में 12 से 3 के बीच इस तरह का कभी आवाज़ सुना था, कभी पायलों की आवाज़ सुनी थी। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने भी ऐसी आवाज़ कभी सुनी है, क्योंकि मैंने तो बस सुनी थी कि ऐसा आती है, पर महसूस किया इस आवाज़ को। सच में बहुत डेंजरस आवाज़ था ये। फिर हम तो भाग लिए वहाँ से। पर आप लोग कमेंट में बताओ मेरी जगह आप होते तो क्या करते, और कमेंट में ये भी बताना कि क्या आपने भी कभी गांव में ऐसी पायल की आवाज़ सुनी है।